अधूरा प्यार। शाद और रानी, एक ही शहर, एक ही मोहल्ला और बचपन से साथ पलते दो मासूम दिल। स्कूल की सीढ़ियों से लेकर कॉलेज के गेट तक हर रास्ता उनकी यादों से भरा था। दोस्ती कब मोहब्बत बन गई उन्हें खुद भी पता नहीं चला। रानी की हंसी शाद के लिए सुकून थी और शाद की खामोशी रानी के लिए भरोसा। दोनों बड़े हुए, सपने भी बड़े होने लगे। रानी हर दुआ में एक ही नाम लेती, शाद। और शाद हर मेहनत के पीछे एक ही वजह रखता, रानी। शाद हमेशा कहता था, रानी बस एक बार मेरी जॉब लग जाए, फिर मैं खुद तुम्हारे घर आऊँगा, इज़्ज़त से सर उठाकर। रानी इंतज़ार करती रही, हर दिन, हर शाम, हर दुआ में। लेकिन वक्त हमेशा दिलों के मुताबिक नहीं चलता। शाद स्ट्रगल में डूबा रहा, इंटरव्यूज़, रिजेक्शंस, टूटते सपने। वो सोचता रहा, थोड़ा और सब्र, बस थोड़ा और। उधर रानी के घर में खामोशी नहीं थी। रिश्तों की बातें होने लगी। रानी ने बहुत रोकर कहा, मैं शाद से प्यार करती हूँ, लेकिन जवाब मिला, प्यार पेट नहीं भरता बेटी। एक दिन बिना शाद को बताए, बिना उसकी आवाज़ सुने, रानी की शादी तय हो गई। जब शाद को खबर मिली तो उसके हाथ से फ़ोन गिर गया। उस दिन पहली बार उसे लगा सांस लेना भी बोझ बन सकता है। वो उसी जगह खड़ा रहा जहाँ कभी रानी ने कहा था, हम यहीं से नई ज़िंदगी शुरू करेंगे। रानी दुल्हन बनी, लोगों ने कहा कितनी खुश लग रही है, लेकिन कोई नहीं जानता था कि उस लाल जोड़े के नीचे एक टूटा हुआ दिल धड़क रहा है। शायद जॉब पा गया, लेकिन बहुत देर हो चुकी थी। उसने कभी शादी नहीं की और रानी, वो किसी और की ज़िंदगी में होकर भी हर रात शाद की यादों में रोती रही। कभी सड़क पर कोई जाना पहचाना सा साया दिख जाता तो दिल रुक सा जाता। दोनों एक ही शहर में रहे, लेकिन किस्मत ने मिलने की इजाज़त नहीं दी। वक्त बीत गया पर प्यार नहीं बीता, क्योंकि कुछ रिश्ते मुकम्मल नहीं होते पर दिल से कभी ख़त्म भी नहीं होते। शाद और रानी का प्यार अधूरा रह गया, लेकिन उनकी मोहब्बत आज भी ज़िंदा है, खामोशी में, यादों में और उन आहों में जो कभी लफ्ज़ नहीं बन पाईं। रानी की शादी हो चुकी थी, लोगों की नज़रों में वो आगे बढ़ गई थी, लेकिन सच ये था कि वो हर रोज़ खुद से लड़ रही थी, भूलने की लड़ाई। उसने अपने कमरे से शाद की तस्वीर हटा दी, उसकी दी हुई चीज़ें अलमारी में बंद कर दी। अपने दिल को समझाया, अब ये नाम लेना भी गुनाह है। वो हंसती थी सबके सामने, लेकिन रात को तकिए में मुंह दबाकर रोती थी। वो हर रोज़ खुद से वादा करती, आज आखिरी बार याद किया है, लेकिन दिल वादे नहीं निभाता। उधर शाद, वो चुप हो गया था, इतना चुप कि लोगों को लगा वो मज़बूत है। उसकी ज़िंदगी में ना शोर था न शिकायत, बस एक खामोशी थी जो हर दिन और गहरी होती जा रही थी। वो उसी शहर में रहता था जहाँ हर मोड़ पर रानी की याद थी। कभी बस स्टॉप, कभी चाय की दुकान, कभी वो रास्ता जहाँ हाथ पकड़कर चले थे। शाद ने रोना छोड़ दिया था, क्योंकि उसे लगा अब आंसू भी बेवजह हैं। वो नौकरी पर जाता, काम करता, लौट आता और अपने खाली कमरे में बैठकर दीवारों से बातें करता। रानी ने कोशिश की अपने नए रिश्ते को निभाने की, एक अच्छी पत्नी बनने की, एक खुश इंसान दिखने की, लेकिन जब भी किसी ने कहा तुम खुश हो ना, उसका दिल कांप जाता, क्योंकि खुश होने के लिए जिस इंसान की ज़रूरत थी वो अब उसका नहीं था। शाद और रानी दोनों अलग अलग ज़िंदगियां जी रहे थे, लेकिन दर्द एक जैसा था। एक ने खामोशी ओढ़ ली, दूसरी ने भूलने का नाटक सीख लिया, और यही सबसे बड़ा दर्द था कि जुदा होकर भी वो एक दूसरे के बिना पूरे नहीं हो पाए, क्योंकि कुछ प्यार टूट जाते हैं पर दिल से कभी नहीं जाते। सालों बाद उसी शहर की एक पुरानी सड़क पर शाद और रानी आमने सामने खड़े थे। ना कोई शिकायत, ना कोई सवाल, बस आँखों में ठहरी हुई बरसों की कहानी। रानी की आंखें भर आईं, लेकिन वो रोई नहीं। अब रोने की इजाज़त भी जैसे किस्मत ने छीन ली थी। शाद ने धीरे से कहा, तुम खुश हो? रानी ने मुस्कुराने की कोशिश की, वही मुस्कान जो कभी शाद की दुनिया थी। हाँ, कोशिश करती हूँ, उसने जवाब दिया। वो एक पल चुप रहा, फिर बोला, मैंने जॉब भी पा ली, बस थोड़ी देर हो गई। रानी ने नज़रें झुका लीं, क्योंकि कुछ देर पूरी ज़िंदगी बन जाती है। शाद ने आगे बढ़कर कुछ नहीं कहा, बस दिल ही दिल में एक दुआ छोड़ दी।
खुदा तुम्हें वो सुकून दे जो मैं कभी नहीं दे सका। रानी ने भी मन ही मन कहा, काश वक्त थोड़ा रुक जाता। फिर वो मुड़ी और चली गई, बिना पीछे देखे। शाद वहीं खड़ा रहा, हाथ खाली, आंखें नम और दिल हमेशा के लिए अधूरा। उस दिन के बाद वो कभी नहीं मिले, लेकिन हर बार जब शाद तन्हा होता और हर बार जब रानी मुस्कुराने का नाटक करती, दोनों को एक ही एहसास छू जाता। हम एक दूसरे के थे, बस हमारे होने का वक्त नहीं था। कभी कभी अधूरा प्यार मुकम्मल रिश्तों से भी ज़्यादा ज़िंदा रहता है, और शाद और रानी की मोहब्बत ज़िंदगी भर खामोशी में सांस लेती रही। अब शाद और रानी ने खुश होना छोड़ दिया था। ना वो हंसते थे, ना रोते थे, क्योंकि रोने के लिए भी अब कुछ नहीं बचा था। शाद सुबह उठता, आईने में ख़ुद को देखता और पहचान नहीं पाता। चेहरा वही था, पर आंखों में कोई ज़िंदगी नहीं थी। वो ज़िंदा था, लेकिन जी नहीं रहा था। रानी भी अब कोशिश नहीं करती थी, न भूलने की, न आगे बढ़ने की। वो अपने आसपास के लोगों के बीच रहती, पर कहीं नहीं होती। उसकी मुस्कान अब सिर्फ़ एक आदत थी। दिल बहुत पहले खामोश हो चुका था। अब ना कोई सपना था, ना कोई चाहत, ना कोई सवाल। दोनों की ज़िंदगी बस एक निभाई हुई जिम्मेदारी बन गई थी। वक्त चलता रहा, दिन बदलते रहे, लोग आते जाते रहे, लेकिन शाद और रानी वहीं के वहीं रह गए, जहाँ एक दिन उनका प्यार टूट गया था। कभी कभी एक ही सोच दोनों के दिलों में एक साथ उभरती, काश हम कभी मिले ही ना होते। लेकिन अगला ही पल उससे भी ज़्यादा दर्द होता, काश हम एक दूसरे के हो पाते। आखिरकार उन्होंने समझ लिया, कुछ प्यार ज़िंदगी नहीं बनते, कब्र बन जाते हैं। और शाद और रानी सांस तो लेते रहे, पर अंदर से बहुत पहले मर चुके थे। यही था उनका अंत, दो जिंदा लाशें एक ही शहर में, अलग अलग जिस्मों में, एक ही अधूरी मोहब्बत ढोते हुए।